आराम के दिनों में जितनी ज्यादा मेहनत कर लोगे आप, मुश्किल हालातों में उतनी कम मेहनत करके आप आगे निकल जाओगे। कि यार जब दिन अच्छे हो तो मेहनत कर लेनी चाहिए। इसलिए तो माँ बाप कहते हैं ना, बेटा आज अभी तुम बच्चे हो तो तुम्हारे पास एनर्जी बहुत है, तुम्हें दिन भर खेलने बोल दिया जाए तुम खेल सकते हो, तुम्हें पढ़ने बोल दिया जाए पढ़ सकते हो, ज्यादा प्रेशर आएगा तो ज्यादा पढ़ोगे, तो ये सब कर सकते हो। बट जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी, पढ़ाई की तरफ से रुझान घटता जाएगा, चाहोगे भी तो भी पढ़ नहीं पाओगे। बेटा आज वक्त है, आज दिन है, आज तुम अच्छी स्थिति में हो, आज तुम्हारे पास एनर्जी ज्यादा है, तो आज आप अपने पसीने को ज्यादा बहा लो, ताकि कल आने वाले वक्त में जब आपको आराम करने की इच्छा हो तो पसीने बहाने की जरूरत ना हो।